न्यूज जन संदेश हम दिखाते हैं आपके क्षेत्र की खबरों को सबसे पहले। तो अपने क्षेत्र की खबरों को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आप देख रहे हैं न्यूज जन संदेश, आपकी आवाज हम। तहसील क्षेत्र में झमाझम बारिश, नगर पालिका के दावों की खुली पोल, कबाड़ी बाजार, हनुमान टीला सहित अन्य मार्गों पर भरा पानी। आपको बता दें कि खुर्जा तहसील क्षेत्र में आज दोपहर झमाझम बारिश शुरू हो गई। मानसून की पहली बारिश में ही नगर पालिका खुर्जा के दावों की पोल खुल गई। पिछले लगभग एक माह से खुर्जा नगर पालिका द्वारा नाली और नालों की सफाई की जा रही थी और दावा किया जा रहा था कि इस बार बरसात में नगर क्षेत्र में जलभराव से मुक्ति मिल जाएगी। लेकिन नगर क्षेत्र के कबाड़ी बाजार, हनुमान टीला मार्ग सहित अन्य मोहल्लों में आज जलभराव देखने को मिला। कुछ ही देर की बारिश ने नगर पालिका के दावों की पोल खोल दी। कई स्थानों पर 3 फुट से अधिक भरा पानी देखा गया। दूसरी तरफ भीषण गर्मी में अचानक हुई इस बारिश के बाद लोगों ने राहत की सांस ली है। सड़कों पर भरे पानी में छोटे छोटे बच्चे मस्ती करते नजर आए। इस मामले में जब हमने खुर्जा चेयरमैन से बात की तो उनके द्वारा बताया गया कि उक्त क्षेत्रों में जल भराव की समस्या आज से नहीं है, यह नई समस्या नहीं है। यह काफ़ी पुरानी समस्या है जो कि पिछले 30-40 वर्ष से चली आ रही है, क्योंकि उक्त क्षेत्र काफ़ी नीचे हो गए हैं और जल निकास के लिए जो नाला है वह ऊंचा हो गया है। लेकिन उनके द्वारा यह भी कहा गया कि इन क्षेत्रों में जल भराव केवल बरसात के बाद 10-15 मिनट ही रहता है, उसके बाद जल अपने आप निकल जाता है। साथ ही उनके द्वारा यह आश्वासन भी दिया गया है कि जल्द ही इस समस्या का समाधान करने के लिए शासन स्तर पर बात की जा रही है और नालों की गहराई बढ़ाने की बात भी की जा रही है। नाम है आपका? संजीव सागर। ये जो पानी भरा हुआ है, क्या समस्या हुआ है? पानी की समस्या तो ऐसी की ऐसी रही है। दुकानों के ऊपर पानी चढ़ रहा है जरा सी बारिश। नहीं, पानी क्यों भरता है यहाँ? नाले ब्लॉक नालों की साफ सफाई नहीं कराई जाती है? कोई नहीं करता। क्या नाम है? ये पानी क्यों भरा हुआ है यहाँ? नाले गंदगी तो भर रहा और क्या तो भरा जा रहा है, सफाई सुथरा ही ना है तो। मतलब बारिश का पानी है, परमानेंट भरा रहता है? ना बारिश का भी परमानेंट भी थोड़ा बहुत तो रह रही है। तो पानी यहाँ आए दिन भरा रहता है? अगर बारिश से ही भर जाता है। भर जा कभी कभार। साफ सफाई नहीं होती है क्या यहाँ? ऊपर ऊपर से लेकर उड़ के चले जाए। इसकी शिकायत नहीं करी आपने? कोई नहीं है सुनने वाला, हमको शिकायत कर देंगे। कोई नहीं सुनता।